সালামু আলাইকুম। আমার চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করে দিবেন प्लीज़। भाई ये से सिंगल फेस है, ब्लो न्यूट्रल ग्राउंडिंग पावर का है, ठीक है। 220 का बोल्ट है, ये लगेगा, ये इसके साथ ज्वाइन करेगा। फिर L1 न्यूट्रल, ये ग्राउंडिंग। अभी इनपुट हो गया, ये होता है आउटपुट, ये स्विच का ऑन ऑफ। ओके, ये इनपुट हो गया, ये यू के सॉकेट सर्किट। ओके, सऊदी अरब